Good morning for the second session of consumer behavior. In the previous session, we understood about the meaning, the definition of the consumer behavior. We also discussed about what is the difference between customer and consumer. We discussed about importance of consumer behavior, why we need to study consumer behavior and how it is affecting our production, pricing, distribution and promotion strategies. How much consumer behavior is important for changing the marketing mix. So we have studied about how consumer behavior changes according to the person to person, place to place and time to time. Now we are going to study about what are the factors affecting consumer behavior. Kaun se factors hai jo consumer behavior ko affect karte hai? What are the various factors affecting consumer behavior that we have to study now? Consumer behavior, very important aspects. Consumer behavior is affected by many, many areas. Consumer behavior is affected by the various factors. We'll study each and every factor one by one. Again, I'm telling you, this is very important from the examination point of view. The first factor is marketing mix factor. As the name suggests, marketing mix factor, you know there are four elements of the marketing, and that is product, price, promotion and place. Each component of the market mix, product, price, promotion and place of distribution, has a direct or indirect impact on the buying process of the consumer. In the previous lecture, we understood about that also, how product is affecting the marketing decision, or you can say the product is affecting the consumer decision. Kaunsa packing, kaunsa packaging, kaunsa quality, ye sab cheez matter karta hai. Humne ye bhi dekha ki price se customer ka decision kaise change hota hai. Higher the price, to kuch log aisa bhi mante, jyada price se quality acha rahega. Kuch log aisa mante, itna mehenga nahi khareedna. प्रमोशन कैसा एडवर्टाइज आप करते हो, सोशल मीडिया यूज करते हो, डिजिटल प्लेटफॉर्म यूज करते हो, रूटीन वाला करते हो, ऑल्ड आउटडेटेड करते हो, व्हाट काइंड ऑफ एडवर्टाइजिंग आर यू एंड द डिस्ट्रीब्यूशन चैनल फ्रॉम मैन्युफैक्चरर टू होलसेलर, होलसेलर टू रिटेलर, रिटेलर टू कंज्यूमर आते हो, डायरेक्ट जाते हो. सो देयर आर मेनी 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 वेज बाय व्हिच यू कैन मार्केटाइज द प्रोडक्ट. इट इज अ डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट इंपैक्ट ऑन द बाइंग डिसीजन प्रोसेस. So marketing mix factor is the first factor in deciding what exactly the people can do. यहाँ पे जैसे कि उन्होंने पहले बात की place, you can see how people are purchasing, sale, sale, sale. तो यहाँ पे promotion, तभी उसमें one by one देखो product. अभी product की बात करेंगे. The special characteristic of the product. एक हर एक प्रोडक्ट की कैरेक्टरिस्टिक में हम लोग क्या देखते हैं? सबसे पहला तो हम देखते हैं कि वो प्रोडक्ट का अपीयरेंस कैसा है. द फिजिकल अपीयरेंस एंड द पैकेजिंग कैन इन्फ्लुएंस द बाइंग डिसीजन ऑफ अ प्रोडक्ट. कोई भी प्रोडक्ट खरीदने के लिए हम पहले उसको खरीदने के पहले देखते हैं वो प्रोडक्ट का अपीयरेंस कैसा है, फिर हम लोग देखते हैं कि उसका पैकेजिंग कैसा है. पैकेजिंग अट्रैक्ट्स द पीपल, पैकेजिंग अट्रैक्ट्स द पीपल टू बाय द थिंग्स. आप देख सकते हो फ्रॉम फंक्शन देख रहे, डिजाइन देख रहे, उसके फीचर्स देख रहे, हाउ मच इट इज एडवांटेजेस, हाउ मच इट इज ब्यूटीफुल. ये सारी चीजें हम देखने के बाद ही प्रोडक्ट को खरीदते हैं. देन कम्स प्राइसिंग, वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. दिखता तो बहुत अच्छा है, प्रोडक्ट तो बहुत अच्छे होते हैं, डिजाइन भी अच्छा होता है, सब कुछ अच्छा होता है, लेकिन परवड़ेगा क्या मेरे को? द
the price charged on the product or services. Kimmat jo company leti hai on product and services consumed by the consumer affect the buying behavior of the consumer. Wo consumer ka buying behavior ko bahut asar karta hai. Marketers must consider the price sensitivity of the market or the target. Marketer must consider aapko sabse important baat kya dhyan mein rakhni hai ki apna customer kitna paisa de sakta hai. तेरे क्लाइंट तेरे को कितना पैसा दे सकते हैं. तो पहला जब भी प्राइस फिक्स करने का होता है तब तुम्हें ये कंसीडर करके चलना पड़ेगा कि व्हाट एग्जैक्टली द कस्टमर्स आर रेडी टू पे, हाउ मच कस्टमर्स आर रेडी टू पे द प्राइसिंग ऑफ द थिंग्स. सो द प्राइस शुड नॉट बी हाई, द प्राइस शुड नॉट बी लो, द प्राइस शुड बी रीजनेबल. हमें बहुत ज्यादा प्राइस भी नहीं लेनी है, हमें कम प्राइस भी नहीं लेनी है, हमें कैसी प्राइस लेनी है, रीजनेबल प्राइस लेनी है. सो एट द सेम टाइम प्राइस में डिस्काउंट्स, ऑफर्स, स्कीम्स ये सब करना पड़ेगा. देन कम्स प्रमोशन. द वेरिएबल ऑफ प्रमोशन मिक्स सच एज एडवर्टाइजिंग, लास्ट लेक्चर में आया था, पब्लिसिटी, पब्लिक रिलेशंस, पर्सनल सेलिंग एंड सेल्स प्रमोशन अफेक्ट द बाइंग बिहेवियर ऑफ द कस्टमर. ये जितना स्ट्रॉन्ग होगा, जितना परफेक्ट होगा, उतना अपना बाइंग बिहेवियर ज्यादा अच्छा रहेगा. इफ वी आर वीक इन एडवर्टाइजिंग, इफ वी आर वीक इन पब्लिक रिलेशन, इट विल अफेक्ट अवर बायर्स बिहेवियर. मार्केटर सिलेक्ट्स द प्रमोशन मिक्स आफ्टर कंसिडरिंग द नेचर ऑफ द टारगेट मार्केट. अपने को कौन सा प्रमोशन करना है, कैसा प्रमोशन करना है, वो विल डिसाइड दिस. इट विल बी डिसाइडेड बाय अवर कस्टमर, कि हमारे कस्टमर को क्या पसंद है. आप देख सकते हो सोशल मीडिया, देयर आर लॉट ऑफ प्रमोशन टेक्निक्स, डिजिटल मार्केटिंग जिसको हम कहते हैं, अलग अलग तरीके से लोग उसको बेचने की कोशिश करते हैं, अपने प्रोडक्ट को बेचने के लिए वो लोग कोई भी लेवल पे जाके बेचने का ट्राई करते हैं. So there are various ways where company tries to sell the product. और हमें इसमें से बेस्ट वे ढूंढ के लाना है. That is our ultimate goal. एक ultimate objective ऐसा है कि we should reach to the maximum people. So that is what the promotion, target audience. हमें कहां तक पहुंचना है, target audience तक बराबर से पहुंचना पड़ेगा. अगर हम target audience पे बराबर नहीं पहुंच रहे हैं तो हम अपना business नहीं कर पाएंगे. Then comes the place. कहां मिलेगा, कितना दूर जाना पड़ेगा, कितने लोगों के पास से होके आएगा. मैन्युफैक्चरर से डीलर, डीलर से डिस्ट्रीब्यूटर, डिस्ट्रीब्यूटर से होलसेलर, होलसेलर से रिटेलर एंड रिटेलर टू अल्टीमेट कंज्यूमर. तब जाके अपने को प्रोडक्ट मिलने वाला है. तो इतने सारे लोगों का अपना खुद का प्रॉफिट एड होके आएगा. तो क्या करें, कौन सा चैनल पसंद करें, डायरेक्ट इनडायरेक्ट. सी व्हाट इज दिस रिटन, द चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन एंड द प्लेस ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन अफेक्ट द बाइंग बिहेवियर ऑफ द कंज्यूमर. कहां मिलता है वो प्रोडक्ट. फॉर एग्जाम्पल, इफ द प्रोडक्ट इज अवेलेबल नियर बाय यू, फॉर एग्जाम्पल द प्रोडक्ट इज अवेलेबल एट योर डोर स्टेप, तो यू विल टेक द इमीडिएट डिसीजन टू परचेज द प्रोडक्ट. And the marketer makes an attempt to select the right channel. As a company, it is your duty to select the right channel and distribute the product at the right place. Sahi channel se, sahi logo tak, without damaging, without diluting, without disturbing the customer. Once you are able to reach the product, once you are able to reach the client, it will be the best ever marketing tactics that you have to apply. A proportional, you can see in the picture, a market is being shown, a Springfield farmers market. So sare product related to the farmers is available in that particular place. So this is again an important product, price, promotion, place. So what are the factors affecting buying behavior? Jo humne dekha buying behavior ko kaun se factors affect karte hai. The first factor is a marketing factor. The first factor is marketing factor. In marketing factor, we have seen product
price, promotion, and this one is place. You can see how they are trying to sell the product in a marketplace, how the things are very simple, how the things are more perfect. People are going there, people are buying the product. At a central place, are fruits mill day, vegetables mill day, agriculture products mill day. Everything is available in a proper market. So, paila factor tha hamara marketing factor. Dosto, if you understood what exactly the marketing factor, say yes or in the chat box, so I can go ahead with that. What is production factor? Hum pad rahe hai. What are the factors affecting consumer behavior? कंज्यूमर बिहेवियर को कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं उसमें पहला फैक्टर था मार्केटिंग फैक्टर और उस मार्केटिंग फैक्टर में हमने क्या क्या पढ़ा प्रोडक्ट प्राइस प्रमोशन प्लेस नाउ व्हाट इज द फैक्टर नंबर टू पर्सनल फैक्टर्स नाउ सम काइंड ऑफ साइकोलॉजिकल हियर सम काइंड ऑफ साइकोलॉजिकल पार्ट विल कम बिकॉज We have to understand what the person's behavior. बहुत ही सिंपल है मुझे एक सिंपल सी बात बताओ आप कोई भी प्रोडक्ट खरीदने से पहले नंबर वन आप क्या सोचोगे आपके एज को कौन सा प्रोडक्ट सूट होता है दूसरा आप क्या जॉब करते हो तीसरा आपकी लाइफ स्टाइल कैसी है कैसा जीवन आप जीते हो नेक्स्ट आपका सोशियल और इकोनॉमिक स्टेटस कैसा है सामाजिक और आर्थिक आपकी कंडीशन कैसी है नेक्स्ट जेंडर वेरी इंपॉर्टेंट विदाउट अंडरस्टैंडिंग व्हाट जेंडर यू हैव विदाउट वी कैन नॉट परचेस एनीथिंग बिकॉज यू नो देर आर डिफरेंट वेराइटी ऑफ प्रोडक्ट फॉर द मेल एज वेल एज फीमेल्स सो व्हेन एवर यू बाय अ प्रोडक्ट you think about these other factors the personal factors such as age occupation lifestyle social and economic status and the gender of the consumer may affect the buying decision of the consumers individually and collectively अकेले में भी देख सकते हो और ग्रुप में वो लोग कैसा बिहेव करते हैं वो भी हम देख सकते हैं तो देखो ये सारे पर्सनल फैक्टर है उसके एज क्या है ऑक्यूपेशन क्या है हम कोई भी प्रोडक्ट खरीदेंगे तो हमारे एज के मुताबिक खरीदेंगे फॉर एग्जाम्पल इफ यू वॉन्ट टू बाय अ टू व्हीलर तो यू विल बाय अ टू व्हीलर विच सूट्स योर एज एट द एज ऑफ 65 यू विल नॉट परचेज अ स्पोर्ट्स बाइक यू विल परचेज अ बाइक विच इज कंफर्टेबल टू यू So, you know, according to the age, you have to understand. Then you have to understand what occupation you are in. कौन से occupation में आप हो? Occupation की मुताबिक यानी job क्या है उसके मुताबिक आपको वो product खरीदना पड़ेगा. आपकी lifestyle कैसी है? Are you living a lavish lifestyle? You are maybe living in luxury lifestyle. You are earning very high. तो जैसा earning, वैसा product. Earning कम, product भी ज़्यादा. कैसा mobile use करता है तू? तो तुझे पता है. जैसा तेरा लाइफस्टाइल, जैसा तेरा अवेलेबिलिटी ऑफ फंड्स, देन तेरा सोशल स्टेटस क्या है तेरा इकोनॉमिक स्टेटस क्या है इकोनॉमिक स्टेटस बोले तो आर्थिक कंडीशन परिस्थिति और सोशल स्टेटस बोले तो समाज में तुझे किस तरह से लोग देखते हैं फॉर एग्जाम्पल यू आर अ पॉलिटिशियन यू आर MLA सो यू हैव टू बाय अ प्रोडक्ट विच सूट एज योर पर्सनैलिटी सो अकॉर्डिंगली यू हैव टू चेंज योर buying behavior keeping in mind your personality has a more impact dekho alag alag age group alag alag product alag alag variety ke logo ko alag alag cheeze hum denge ab dekh sakte ho chota bachcha thoda bada usse ek young aur ek old age alag alag logo ka alag alag product hota hai alag alag variety hoti hai then personal factor mein hum log aage dekhenge सी एक तरफ शहर है आप देख सकते हो राइट हैंड साइड में एक तरफ गांव है तो शहर के लोगों का परचेसिंग देखो क्या है कैसा लाइफस्टाइल है और गांव के लोगों का लाइफस्टाइल कैसा है तो रूरल भी अलग होता है अर्बन भी अलग होता है रूरल के लोगों का परचेसिंग अलग होता है
अर्बन के लोगों का परचेसिंग भी अलग होता है. देन यहाँ पे सबसे पहला फैक्टर कौन सा है, सोशल. इन दिस सेकंड फैक्टर में, हमारा पर्सनल फैक्टर में सबसे पहला हम क्या देखेंगे, एज. आप देख सकते हो डिफरेंट एज ग्रुप पीपल आर इन. द एज फैक्टर ग्रेटली इन्फ्लुएंस द बाइंग बिहेवियर. हमारे एज के मुताबिक हमारा बिहेवियर होता है. फॉर एग्जाम्पल, टीनेजर प्रिफर ट्रेंडी क्लॉथ्स. ट्रेंडी मीन्स लेटेस्ट डिजाइन. Whereas office executive prefers sober and formal clothing. Sober and formal clothing. Office लोगों को ये सब पसंद होता है. Then, you know, different age group, different variety of population. Then gender. Again, gender makes a difference. The consumer behavior varies across the gender. For example, girls prefer certain feminine colors such as pink, purple and peach. Whereas boys go for blue, black and brown. So yeah, it is also depend upon the age, gender. Male and female का अपना अपना choice होता है colors में भी. Okay, so that is also a difference. Okay, so the way from where they will buy the product, from where they will come to the shop, you can see how they will go. एक boys अंदर आए, enter किए, shopping किया, cashier के पास आके payment किया, निकल गए. Girls के लिए ऐसा नहीं होता है, they take more time. एजुकेशन. नाउ एजुकेशन इज अगेन इम्पोर्टेंट थिंग. कितने आप एजुकेटेड हो उसके ऊपर भी डिसाइड किया जाएगा कि हाउ मच एंड व्हाट काइंड ऑफ प्रोडक्ट विल बाय. हाईली एजुकेटेड पर्सन में स्पेंड ऑन बुक्स. किस पे ज्यादा खर्चा करेगा वो, बुक्स, पर्सनल के प्रोडक्ट एंड सो ऑन. बट अ पर्सन विद अ लो और नो एजुकेशन में स्पेंड लेस ऑन बुक्स एंड मोर ऑन पर्सनल एंड ग्रूमिंग प्रोडक्ट. देखो फर्क कितना है. एजुकेटेड पर्सन किस पे खर्चा करेगा, educated person will purchase more books, more like of a personal product which is of his educational in nature, whereas a person with a less education will buy such kind of product which helps him in survival. Wo personal grooming product ke liye zyada jayega. There is a difference between the age education. See, you can see how the things are different. Now income level, the most important what is a person, I believe, हमारा सारा बिहेवियर जो होता है purely depend upon the income level. Normally, the higher the income level, the higher is the level of spending. Higher the income level, higher is the level of spending, and vice versa. The lower the income level, lower the spending. Higher the income, higher the spending. Lower the income, lower the spending. But this may not be in the case of developing country, especially in rural area. आजकल change हो रहा है pattern. गरीब लोग भी कुछ नया, कुछ बेहतर प्रोडक्ट परचेस करने की कोशिश करते हैं. सो डिपेंडिंग अपॉन द इनकम, डिपेंडिंग अपॉन द लेवल, द थिंग्स आर कंटिन्यूअसली चेंजिंग फॉर द पीपल. सो सी द डिफरेंस बिटवीन इनकम, एज, जेंडर. नाउ स्टेटस ऑफ द सोसाइटी, स्टेटस इन द सोसाइटी. स्टेटस इन द सोसाइटी का मतलब होता है व्हाट काइंड ऑफ स्टेटस यू आर एंजॉइंग. पर्सन एंजॉइंग हायर स्टेटस इन द सोसाइटी, टॉप लेवल पे doctor, politician, professors spend a good amount of money on luxury items. वो किस पे खर्चा करते ज्यादा, luxury items पे, such as luxury cars, luxury watch, premium brands of clothing, jewelry, perfumes. देखो जैसा आपका status, बेचारा low status वाला जो गरीब इंसान है वो ये सब के ऊपर नहीं जाएगा. उसको क्या luxury car, क्या luxury watches, क्या premium brands and clothes, क्या ज्वेलरी, क्या परफ्यूम, ये सब के लिए नहीं जाएगा. बट एज पर योर इनकम, एज पर योर इनकम लेवल यू चेंजेस योर. देखो आप कैसे कैसे चीजें खरीदते हैं लोग. इफ दे आर अर्निंग मोर, इफ दे आर हैविंग अ हाई लेवल ऑफ इनकम, दे परचेज द मॉडर्न कार, मॉडर्न वॉचेस, मॉडर्न क्लोथ्स, ज्वेलरीज, परफ्यूम्स, यू नो. सो दीज आर द थिंग्स. Then comes the psychological factor. पहला कौन सा फैक्टर था, मार्केटिंग फैक्टर. मार्केटिंग फैक्टर में हमने क्या देखा, प्रोडक्ट प्राइस प्रमोशन प्लेस. उसके बाद हमने कौन सा फैक्टर देखा, पर्सनल फैक्टर. पर्सनल फैक्टर में हमने क्या देखा, एज, जेंडर, इनकम, स्टेटस इन द सोसाइटी एंड ऑल. अब थर्ड फैक्टर कौन सा है, साइकोलॉजिकल फैक्टर. अगर आप मेरे साथ हो यहां तक तो से यस इन द चैट बॉक्स, मैं आगे बढ़ू.
If you understood the topic properly, say yes in the chat box. I will go ahead. Sumed, Chirag, Mohit, Sayed, Sunshil, Priyanka, Mayuresh, Neha, Priyanka. Thank you very much. Now moving towards the next factor. Next factor is a psychological factor. A person's buying behavior is influenced by मतलब हर एक पर्सन का खरीदने का जो खरीदी करने का बिहेवियर होता है वो इन्फ्लुएंस होता है बाय द साइकोलॉजिकल फैक्टर सच एज. अब साइकोलॉजिकल फैक्टर में क्या क्या आता है? लर्निंग. ध्यान से समझना, दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड द टिपिकल पार्ट ऑफ दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन. फैक्टर्स अफेक्टिंग कंज्यूमर बिहेवियर के अंदर मार्केटिंग फैक्टर सिंपल है, पर्सनल फैक्टर सिंपल है, लेकिन साइकोलॉजिकल फैक्टर समझने के लिए साइकोलॉजिकल नॉलेज होना जरूरी है. तो व्हाट आर द साइकोलॉजिकल फैक्टर? लर्निंग, एटीट्यूड, मोटिव्स एंड बिलीफ्स. चार चीजें, लर्निंग, एटीट्यूड, मोटिव्स एंड बिलीफ. These are the four things which you need to understand. You need to learn. You need to develop a skill. You have to be psychologically strong. Ek simple sa baat batata hu. The students who are not attending the lectures will not be able to learn properly. And if they are not able to learn it properly, and if they will come to the next lecture, I am promising you, they will not understand what is going on. क्योंकि ये उन लोगों को कुछ भी नहीं पता है. They don't know. So, learning. Attitude. Attitude means the way you are behaving. The way you are behaving in a market. The way you are accepting the product in the market. मोटिव्स, क्यों खरीद रहे हो आप ये प्रोडक्ट? हर एक प्रोडक्ट खरीदने के पीछे आपका क्या मोटिव है? मैंने इन लेक्चर के बिगिनिंग में बोला था, मार्केट के अंदर अगर आपको सर्वाइव करना है तो आपको लोगों का मोटिव समझना पड़ेगा कि वो क्यों खरीद रहे हैं. सो मोटिव्स, दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड. एंड बिलीव, बिलीव, स्ट्रॉन्ग बिलीव होना चाहिए, मान्यता होनी चाहिए कि क्या कर रहे हैं हम लोग, क्यों कर रहे हैं. एवरीथिंग शुड बी क्लियर. सो लर्निंग, एटीट्यूड, motives and belief. Now learning. It refers to changes in individual behavior that are caused by information and experience. एक सिंपल सी मैं बात बताना चाहूंगा आपको. आप आपका परचेस करने का डिसीजन, आप खरीदने वाले थे कुछ और, खरीद लिया कुछ और, क्योंकि किसी ने आपको कुछ इंफॉर्मेशन दिया कि ये प्रोडक्ट मत खरीद, ये खरीद, ये मत ले वो ले, तो आपने आपका माइंड चेंज कर दिया. यू चेंज योर माइंड. तो आपने क्या किया यहां पे? लर्निंग किया. फॉर एग्जाम्पल देखो आप क्या लिखा हुआ है. When a customer buys a new brand of apparel, apparel is nothing but a product, and is satisfied by its use. अपने एक प्रोडक्ट खरीदा और उस प्रोडक्ट को खरीद के आप सेटिस्फाई हो, then they are more likely to buy the same brand the next time. तो आप क्या करोगे? वही ब्रांड रिपीट करोगे, वही आप लोग फिर से उन्हीं कंपनी से खरीदोगे, because you want through learning. Through learning, the people acquire belief and attitude, which in turn influence the buying behavior. कुछ जब हम नया सीखते हैं ना, और सीखने के बाद हम चेंज करते हैं अपना माइंडसेट कि हमें क्यों ये प्रोडक्ट खरीदना चाहिए. Why should we buy this particular product? Why should I purchase this particular product? There must be some reason behind buying this particular product. Are you getting what I mean to say? So that we need to understand. So you can see a person coming to purchase a product. One is looking at mobile, one is having something in hand, and thinking, learning what to do and what not to
to. Now they purchase the product which they require, they like of. Second thing is attitude towards the product and why the people purchase the product. Attitude. Your attitude towards the product. It is a human tendency to respond in a given manner to a particular situation or object. It is a human tendency. इंसान की एक आदत होती है एक तरीके से रिप्लाई करने की एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के बारे में बोलने की. कंज्यूमर में डेवलप अ पॉजिटिव और अ नेगेटिव. कंज्यूमर में डेवलप अ पॉजिटिव और अ नेगेटिव एटीट्यूड. और आई कैन से नॉट पॉजिटिव नॉट नेगेटिव एटीट्यूड न्यूट्रल. ना पॉजिटिव ना नेगेटिव न्यूट्रल एटीट्यूड टुवर्ड्स सर्टेन प्रोडक्ट्स और ब्रांड्स which in turn affect the behavior of a consumer, affect their buying behavior. हर एक product के पीछे उसका positive, negative approach होता है, जो उसके behavior को change करता है, which affect the behavior of the buyer. So attitude plays a vital role. देखो example बहुत ही सुंदर बताया गया है. एक कहता है कि ये glass आधा भरा हुआ है. एक कहता है कि ये ग्लास आधा खाली है. हाफ फुल हाफ एम्प्टी. जब हम हाफ फुल कहेंगे तो वो पॉजिटिव बिहेवियर है और जब हम हाफ एम्प्टी कहेंगे तो वो नेगेटिव बिहेवियर है. मैं तो उससे भी कह ज्यादा आगे कहता हूं एक ग्लास पूरा भरा हुआ है. ये ग्लास पूरा भरा हुआ है आधा पानी से आधा हवा से एकदम पॉजिटिव. नेगेटिव का कोई गुंजाइश ही नहीं. ये बोल रहा है हाफ फुल, ये बोल रहा है हाफ एम्प्टी. मैं तो बोल रहा हूं पूरा भरा हुआ है. क्यों? बिकॉज आधा हवा आधा पानी. सो व्हाट इज द हार्म इन दैट. सो दिस इज व्हाट द सेकंड. द थर्ड पॉइंट इज मोटिव्स. क्यों लोग खरीदते अपने प्रोडक्ट को? व्हाई पीपल इंसिस्ट बाइंग अवर प्रोडक्ट. अ मोटिव इज द इनर ड्राइव. अंदर की इच्छा आपकी अर्ज क्यों खरीदना है. मोटिवेट अ पर्सन टू एक्ट और बिहेव इन अ सर्टेन मैनर. अ मार्केटर मस्ट आइडेंटिफाई द बाइंग मोटिव ऑफ द टारगेट कस्टमर. आपको एज अ कंपनी जो जानकारी निकालनी है ढूंढना है कि अपने प्रोडक्ट को ये क्यों खरीदना चाहता है. And influence them to act positively towards the marketed product. And influence them to act positively towards the marketed product. अपने को बाहर खरीदना आता है वो क्यों खरीदने आता है वो निकालो. मेरा प्रोडक्ट बोलो क्यों खरीदेगा वो निकालो. अपने प्रोडक्ट को लोग क्यों इंपोर्टेंस दे रहे हैं वो निकालो. उसको फोकस करो, उसको मार्केटिंग करो, उसको मोटिवेट करो. ट्राई टू ब्रिंग द पीपल इन अ मोर बेटर वे. सो दैट इज व्हाट द मोटिव. Then comes the beliefs. दोस्तों belief का मतलब होता है लोगों का हम पे विश्वास. लोगों को एक विश्वास होना चाहिए हमारे ऊपर कि ये कंपनी मेरे से गलत प्रोडक्ट नहीं बेचेगी, ये कंपनी मुझसे चीटिंग नहीं करेगी, ये कंपनी मुझे फंसाएगी नहीं. ये कंपनी पे मुझे पूरा belief है. A belief is a descriptive thought. एक विचार है ये, एक अपने मन में आया हुआ सोच है. देयर अ पर्सन होल्ड्स अबाउट सर्टेन थिंग जो हमारे मन में हम बना के चलते हैं. इट मे बी बेस्ड ऑन नॉलेज. हमारा नॉलेज क्या है उसके ऊपर डिपेंड होता है हमारा बिलीफ. हमें हमें जिस बारे में पता ही नहीं है तो हम उसको बिलीव नहीं करेंगे. तो बिलीव करने के लिए क्या जरूरी है? हमारा नॉलेज, हमारा ओपिनियन कि हमें हमारा उसके ऊपर क्या ओपिनियन है. हमारा फेथ, विश्वास, ट्रस्ट एंड कॉन्फिडेंस इन द प्रोडक्ट. पीपल में होल्ड सर्टेन बिलीफ ऑफ सर्टेन ब्रांड प्रोडक्ट. जैसे कि कुछ लोगों को हमने देखा है कभी भी अगर उन लोगों को मोबाइल लेने तो नहीं मैं तो सैमसंग ही लेता हूँ, नहीं मैं तो रेडमी ही लेता हूँ, नहीं मैं तो नोकिया ही लेता हूँ. बिलीफ है उसको, बिलीफ है. ओके, पीपल में होल्ड सर्टेन बिलीफ. होल्ड मतलब रखते हैं बिलीफ ऑफ सर्टेन ब्रांड्स ऑफ प्रोडक्ट. एंड बिलीव डेवलप ब्रांड इमेज विच इन टर्न कैन अफेक्ट द बाइंग बिहेवियर. जिससे पूरा बाइंग बिहेवियर भी चेंज होता है. लोगों को जैसे विश्वास है बर्गर किंग, सैमसंग, एडिडास, नॉक, मास्टर कार्ड, ये सब कंपनी पे लोगों को विश्वास है कि ये कंपनी हमको फंसाएगी नहीं. दिस इज व्हाट द बिलीफ. द फोर्थ फैक्टर, पहला फैक्टर था मार्केटिंग फैक्टर,
dusra factor the personal factor, tisra factor the psychological factor, and the fourth factor is social factor. Ekdam simple. Social factors such as reference group, hum parivar mein rehte, family, hamara social status hota hai, affect the buying behavior. Social factor in turn reflect the constant and dynamic influx through which individual learn different meaning of consumption. अरे आज हम सबसे पहले खरीदारी करना जिंदगी में सबसे पहले कोई भी चीज प्रोडक्ट में है तो पहले किसके पास से सीखते तो हमारे परिवार से सीखते हमारे रेफरेंस से सीखते हमारे फ्रेंड से सीखते हैं तो सोशल ग्रुप के अंदर पहला फैक्टर है रेफरेंस ग्रुप अ रेफरेंस ग्रुप इज अ स्मॉल ग्रुप ऑफ पीपल सच एज कलीग्स एट वर्क प्लेस काम कर रहे हो वहां पे आपके दोस्त कलीग्स दोस्त मैं बोल सकता हूँ कलीग क्लब में जाते तो वहां के मेंबर्स फ्रेंड सर्कल नेबर्स फैमिली मेंबर्स एंड सो ऑन ये सारे लोग वो लोग हैं जो हमारी जिंदगी में हमारे नजदीक है जिनके ऊपर हमारा परचेस ना करना डिपेंड होता है क्योंकि वो डिसाइड करते हैं कि हम क्या खरीदे क्या नहीं खरीदेंगे हमारे देखो एक ग्रुप है ये साथ में मीटिंग करके बात करके एक फैमिली है एक परिवार है जो भी खरीदना है साथ में सोच के मिलके करेंगे अब फैमिली द फैमिली इज द मेन रेफरेंस ग्रुप आज कुछ भी चीज हम खरीदते हैं पूरा हमारे परिवार पे डिपेंड होता है इसलिए क्यों खरीदे हैं मेरी मम्मी ने बोला क्यों खरीदा मेरे भाई ने बोला मेरी बहन ने बोला मेरे मम्मी पापा ने बोला सो द फैमिली इज द मेन रेफरेंस ग्रुप दैट मे इन्फ्लुएंस द कंज्यूमर बिहेवियर नाउअडेज चिल्ड्रन आर वेल इन्फॉर्म अबाउट गुड्स एंड सर्विसेज थ्रू मीडिया बच्चों को सब पता होता है मीडिया फ्रेंड सर्कल एंड अदर सोर्सेज देयरफॉर दे इन्फ्लुएंस कंसिडरेबली इन द डिसीजन ऑफ बाइंग बोथ फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स एंड ड्यूरेबल गुड्स कोई भी चीज खरीदने में वो फास्ट काम करते हैं और खरीदने पे उसके ऊपर रिएक्ट भी करते हैं सो देखो डिफरेंट डिफरेंट वेराइटी फैमिली ये सब चीजें इसके ऊपर अफेक्ट करती है ग्रुप अफेक्ट करता है कलीग्स अफेक्ट करते हैं देन कम्स रोल ऑफ एंड स्टेटस रोल्स एंड स्टेटस आप कौन सा रोल प्ले करते हो सोसाइटी में आप कंपनी में मैनेजिंग डायरेक्टर हो आप कंपनी में चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हो आप कंपनी में कौन से पोजिशन पर बैठे हो उसके हिसाब से डिसाइड होगा कि आप कौन सा प्रोडक्ट खरीदोगे अ पर्सन परफॉर्म सर्टेन रोल्स इन अ पर्टिकुलर ग्रुप सच एज फैमिली क्लब ऑर्गेनाइजेशन सो फॉर एग्जांपल अ पर्सन मे परफॉर्म द रोल ऑफ अ वाइस प्रेसिडेंट इन अ फर्म आप एक कंपनी के वाइस प्रेसिडेंट हो ओके इन अ फर्म एंड अनदर पर्सन मे बी परफॉर्म द रोल ऑफ अ मार्केटिंग मैनेजर एक मार्केटिंग मैनेजर है तुम वाइस प्रेसिडेंट हो द वाइस प्रेसिडेंट में एंजॉय हाईएस्ट स्टेटस इन द ऑर्गेनाइजेशन इज कंपेयर्ड टू द मार्केटिंग मैनेजर एंड पीपल में परचेज द प्रोडक्ट दैट कंफर्म्स देयर टू देयर रोल्स एंड स्टेटस स्पेशली इन द केस ऑफ ब्रांडेड क्लोथ्स लग्जरी वॉचेस लग्जरी कार्स एंड सो ऑन ये सब के ऊपर वो अपना काम करेगी देन कम्स द कल्चरल फैक्टर पांचवा फैक्टर लास्ट मेजरली लास्ट कल्चरल फैक्टर There is a subtle influence of cultural factor on consumer decision process. Consumers live in a complex social and cultural environment. The type of product and service they buy can be influenced by the overall cultural context in which they grow up to become an individual. अब मैं example देता हूँ. राखी का त्योहार आ रहा है. Even lockdown चले, फिर भी लोगों का राखी purchase करना चालू है. घाटकोपर के market में मैं कल परसों देखा, हर जगह पे राखी ही राखी बिक रही है. क्या है? Cultural. ये लोग क्यों खरीद रहे क्योंकि हमारा कल्चर है सो कल्चरल फैक्टर अफेक्ट द रेस एंड रिलीजन ट्रेडिशन हमारे धर्म के हिसाब से कास्ट मॉरल वैल्यूज कल्चरल ऑल्सो इन्फ्लुएंस द सब कल्चर सब कास्ट रिलीजियस लैंग्वेज तो हम लोग सब अलग अलग वेराइटी से लोग मिले हुए हैं अलग अलग वेराइटी से हम चलते हैं हम सब लोगों की नीड पूरी करने के लिए हम करते हैं कल्चर देखो इतने वेराइटी ऑफ त्योहार मनाए जाते हैं इतने वेराइटी ऑफ लोग है इतना अलग अलग कल्चरल है अपना अपना पूरे भारत के अंदर देखो ना कितने हो रहे नॉर्थ में अलग भाषा बोलते हैं साउथ में अलग भाषा बोलते हैं अच्छा नॉर्थ के लोगों का पहनना कपड़ा अलग रहता है साउथ के लोगों का अलग रहता है ईस्ट का अलग वेस्ट का अलग खाना अलग सब डिजाइन अलग त्योहार अलग होली मनाने का तरीका अलग पोंगल मनाने का तरीका अलग संक्रांत मनाने का तरीका अलग तो देखो फैमिली कल्चर देखो अभी सब कल्चर में क्या आएगा सब कल्चर के अंदर धर्म आता है ना अभी सब कल्चर बोले तो फॉर एग्जाम्पल साउथ इंडियन तो इज डिफरेंट फ्रॉम द नॉर्थ इंडियन ज्योग्राफिकली अलग है लैंग्वेज अलग है मैंने पहले ही बताया क्लॉथ्स अलग है रहने का तरीका अलग है खाने का तरीका अलग है एवरीथिंग डिफर्स आप देख सकते हो पूरा भारत इसके अंदर वी आर डिफरेंट यू नो कैसे कह सकते हम
एक हमारे अंदर इतना अलग अलग वैरायटी होने के बाद भी हम सब हिंदुस्तानी हैं। आप देख सकते हो सब लोगों को कवर किया गया है, कुछ भी बाकी नहीं है। यानी कि कितना नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट पूरा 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 सब का कल्चर मिला के कितना वेराइटी ऑफ पॉपुलेशन इंडिया में है। तो ये सबको ध्यान में रख के ही यहाँ पे बिजनेस होगा, प्रोडक्ट बनेगा, मैन्युफैक्चरिंग होगा। ऐसे किसी को भी कुछ भी प्रोडक्ट दिया नहीं जाएगा, अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग प्रोडक्ट है, अलग अलग वैरायटी के प्रोडक्ट सबको बेचे जाएंगे कल्चर को ध्यान में रख के। जैसे कि सब कल्चर में मैं और बताना चाहूंगा, ईच कल्चर कंसिस्ट ऑफ अ स्मॉलर सब कल्चर, दे प्रोवाइड स्पेसिफिक आइडेंटिटी टू ईच मेंबर। सब कल्चर इंक्लूड सब कास्ट, मतलब मेन कास्ट रहता है उसमें भी सब कास्ट रहता है, वो सब कास्ट का स्टाइल अलग रहता है, बरोबर है। रिलीजियस अलग रहता है, जैसे कि रोमन कैथलिक, सीरियन कैथलिक, प्रोटेस्टेंट क्रिश्चियन एक्सेट्रा। ज्योग्राफी के अंदर जाएगा तो साउथ इंडियंस, नॉर्थ इंडियंस, एंड लैंग्वेज में जाएगा तो मराठी, मलयाली, गुजराती। देन अगर जाएगा तो बिहेवियर ऑफ पीपल बिलोंग्स टू वेरियस सब कल्चर इज ऑल्सो डिफरेंट। अलग अलग कल्चर के लोगों का बिहेवियर भी कैसा रहता है, अलग अलग रहता है। देयरफॉर मार्केटर में अडॉप्ट मल्टीकल्चरल मार्केटिंग अप्रोच, आप जो भी अप्रोच अपनाएंगे इट शुड बी मल्टीकल्चरल, मल्टीकल्चरल मार्केटिंग अप्रोच जो दैट इज डिजाइनिंग एंड मार्केटिंग गुड्स एंड सर्विसेज। ऐसा गुड्स एंड सर्विस का डिजाइन करेंगे जो विच कैटर, कैटर बोले तो पूरा करे, क्या पूरा करे, द टेस्ट एंड प्रेफरेंस ऑफ द कंज्यूमर बिलोंग टू डिफरेंट सब कल्चर। तो सारे सब कल्चर का टेस्ट प्रेफरेंस सब कुछ कवर कर सके, वैसा हमें मार्केटिंग पॉलिसी बनाना पड़ेगा। तो इंडिया में स्पेशली जहां पे इतना वैरायटी ऑफ पॉपुलेशन है, इतने अलग अलग तरीके के लोग है, इतना सब डिफरेंशिएशन है, उसमें हम पूरे भारत में एक ही टाइप का प्रोडक्ट बेचेंगे तो चलने वाला नहीं है। व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू प्रोवाइड द वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट। नॉर्थ में अलग, साउथ में अलग, ईस्ट में अलग, वेस्ट में अलग। नॉर्थ की बात करें तो दिल्ली में अलग, हरियाणा में अलग, पंजाब में अलग, जम्मू कश्मीर में अलग। अगर दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में शहरी विस्तार में अलग, ग्रामीण विस्तार में अलग। शहर में रहने वाले जो उच्च ज्ञाति के लोग है उनका अलग, जो दूसरे लोग है उनका अलग। कितना वैरायटी, कल्चर, सब कल्चर, डिजाइन, क्लोथिंग, फूड पैटर्न। अरे फूड पैटर्न, यहाँ पे कहा जाता है कि हर 16 गांव बदलते ही अपनी भाषा बदलती है, लैंग्वेज बदलती है, चेंज होती है, बोलने का तरीका चेंज होता है। कितना वैरायटी है इंडिया में। So, what exactly I mean to say? I mean to say, we have to satisfy each customer. तो ये आज के टॉपिक में हमने देखा, what are the factors affecting consumer behavior? हमने देखा अलग अलग फैक्टर कौन से होते हैं, जैसे मार्केटिंग फैक्टर हमने देखा, पर्सनल फैक्टर हमने देखा, साइकोलॉजिकल फैक्टर हमने देखा, सोशल फैक्टर हमने देखा, और लास्ट में हमने कल्चरल फैक्टर भी देखा। सोशल, कल्चरल, मार्केटिंग, साइकोलॉजिकल एंड सोशल स्टेटस, इकोनॉमिक फैक्टर। सो आई होप यू अंडरस्टूड द टॉपिक। इफ आई अंडरस्टूड से यस इन द चैट बॉक्स। थैंक यू वेरी मच।